okay, so this time I have got only white dresses from Myntra for every occasion. So if you're interested, then please keep on watching. Hello you guys, welcome back to my channel. अगर आप ये फेस पहली बार देख रहे हैं तो hi, I am Supriya. I make videos about lifestyle, fashion, haul and travel. तो अगर आपको इस टाइप का कंटेंट अच्छा लगता है तो मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर, रियली हेल्प माय चैनल टू ग्रो. सो लेटली आई एम टोटली ऑब्सेस्ड ओवर व्हाइट कलर. व्हाइट लुक सो प्रिटी एंड सो सोफिस्टिकेटेड और ये हर सीजन में ही बहुत सुंदर दिखता है. और मैं काफी दिनों से अपने लिए कुछ व्हाइट ड्रेसेस ढूंढ रही थी एंड फाइनली मुझे मिंत्रा पे इतने प्यारे प्यारे पीसेज मिले हैं. तो आज की वीडियो उसी बारे में होने वाली है. एंड लिटरली मेरे पास अब हर ओकेजन के लिए ड्रेस है. फॉर कॉलेज वेयर, कॉन्सर्ट, बर्थडे, लाइक कैजुअल वेयर, एवरीथिंग. काफी प्यारे प्यारे से पीसेज हैं तो इन सबके जो लिंक है वो आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में. और चलो अब बिना देरी किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं. बट आगे बढ़ने से पहले आई वॉन्ट टू शेयर माई करेंट हेयर केयर रूटीन विथ यू गाइज. सो रिसेंटली आई हैव चेंज्ड द वे आई वॉश माई हेयर. और अभी मैं जिस वे से अपना हेयर वॉश करती हूँ ना, इट हैज रियली हेल्प्ड मी टू कंट्रोल माई हेयर फॉल. तो आज से अराउंड 1 month अगो मुझे बहुत ही सीवियर हेयरफॉल हो रहा था. एंड देन आई गॉट माई हैंड्स ऑन दिस एंटी हेयरफॉल रेंज फ्रॉम द ब्रांड बेयर एनाटॉमी. एंड आफ्टर यूजिंग दीज प्रोडक्ट्स देयर इज नो गोइंग बैक. दे एक्चुअली शोज रिजल्ट. और मुझे एक दो लोगों ने कमेंट करके भी पूछा था कि आपने अपने बालों पे कोई ट्रीटमेंट कराया है क्या. तो नहीं, मैंने कोई भी ट्रीटमेंट नहीं कराया है. सो इन दिस वीडियो आई विल शो यू द करेक्ट वे ऑफ वॉशिंग योर हेयर फ्रॉम यूजिंग करेक्ट अमाउंट ऑफ शैम्पू टू पुटिंग एक्स्ट्रा हाइड्रेशन विथ अ लीव इन सीरम. आज मैं आपको सब कुछ बताने वाली हूँ. ऑलवेज यूज अ ट्रीटमेंट ओवरनाइट एज दिस हेल्प्स इन पेनिट्रेटिंग डीप इनटू आवर स्कैल्प एंड प्रोवाइड ऑल ऑफ द बेनिफिट्स. सो वन डे बिफोर आई शैम्पू माय हेयर आई यूज बेयर एनाटॉमी एंटी हेयर फॉल टॉनिक. दिस टॉनिक कंट्रोल्स द हेयर फॉल बाय 5 times एंड स्ट्रेंथन their scalp for better hair growth. Partition your hair and apply 1 to 2 spray of this tonic on the roots in each section. Massage gently with your fingers to ensure the product is well absorbed. It is advisable to use the product overnight, but it can be used in the day too. In case of mild hair fall, use the product thrice a week. In case of severe hair fall, use it daily. Next morning, I shampoo my hair. Take a good shampoo which has ingredient that actually benefits your hair. The one from Bare Anatomy which I love using is this one, as it comes with some powerful ingredient, notably peptides to protect my hair and adenosine which influences hair growth cells and promotes hair growth. Apply a generous amount of shampoo to wet a scalp and hair. Massage it gently and work up a lather. Rinse off thoroughly with water. After shampooing, always use a hair mask as it provides more hydration compared to a normal conditioner. Choose a hair mask which conditions your hair just enough and does not weigh your hair down, as it gives a greasy and oily look. The one from Bare Anatomy Anti Hair Fall range hydrates it just enough. Take the required quantity of the mask and spread evenly through hair length. Leave in for 3 to 5 minutes, rinse thoroughly. And as the last step, I use the Bare Anatomy Anti Hair Fall Serum. For the best result, use on towel dried damp hair. Take a few drops of the serum onto the palms of your hand. The amount of the serum depends on the length of your hair. Rub hands together and distribute evenly through the mid-length of your hair, paying particular attention to the ends. It's a leave-in serum, do not rinse it. You can also get your hands on these products and don't forget to use my code HAIR20 to get 20% off. These products are helping to make my hair wash even better by controlling the hair fall and by promoting new hair growth. Inke link as well as my discount code hai, wo sab aapko mil jayega description box mein. Do check these products out, they are so good. Now let's move on to our video. So first dress is a dress from the brand Street 9. I absolutely love this brand. मेरे पास इस वाले ब्रांड से ऑलरेडी बहुत सारे ड्रेसेस हैं और मुझे वो सब बहुत अच्छे लगते हैं. सो इट हैज दिस ब्यूटिफुल स्वीट हार्ट नेक लाइन एंड आई एब्सोल्यूटली लव एनी थिंग एंड एवरी थिंग विथ स्क्वायर एंड स्वीट हार्ट नेक लाइन. पफी हाफ स्लीव इसके ना ये शोल्डर्स पे एज वेल एज इसकी ये स्लीव के एंड में इट हैज दिस इलास्टिकेटेड पैटर्न. इसका फिट इज इन ए लाइन पैटर्न. ऑल्सो इसके ये बॉटम पोर्शन पे इट हैज दिस रियली क्यूट से फ्रिल्स एज वेल. सो दिस ड्रेस
इज इन पॉलिएस्टर फैब्रिक. इसके ऊपर ये बहुत ही खूबसूरत लाइक ये क्रोशे का वर्क हो रखा है. और इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज्यादा अच्छी है. पॉलिएस्टर होते हुए भी इट्स सुपर डुपर कंफर्टेबल टू वेयर. ऑल्सो इट्स डबल लाइन, ये बिल्कुल भी सी थ्रू नहीं है. इसके लिए जो अंदर का फैब्रिक है ना वो बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है एंड काफी ब्रीदेबल है. तो मैंने इसको लिया है अपने यूजुअल साइज लार्ज में. इट फिट्स मी परफेक्टली, इट इज ट्रू टू इट्स साइज. आप इसमें अपने यूजुअल साइज के लिए ही जा सकते हो. एंड आफ्टर वेयरिंग ओ माई गॉड इट लुक्स सो प्रिटी यू गाइज. मैंने इसको अपने एक रील में पहना था और आप सबको ये इतना ज्यादा पसंद आया था. इट्स अ परफेक्ट बर्थडे आउटफिट एज वेल. और ये मुझे मिला है जस्ट फॉर 597 rupees एंड एट दिस प्राइस इट इज अमेजिंग. सो दिस ड्रेस वॉज परफेक्ट फॉर बर्थडे. अब जो मैं आपके साथ अगला ड्रेस शेयर करूंगी ना इट इज परफेक्ट फॉर अ कॉन्सर्ट. सो दिस इज द ड्रेस एंड सरप्राइजिंगली इट इज ऑल्सो फ्रॉम द ब्रांड स्ट्रीट 9. मैंने आपको बताया ना आई एब्सोल्युटली लव द पीसेस फ्रॉम दिस ब्रांड. तो ये एक शर्ट स्टाइल में मिनी ड्रेस है. इट हैज दीज पफी काइंड ऑफ फुल स्लीव. इसके नए स्लीव्स के बीच बीच में इट हैज दिस इलास्टिक एज वेल. लाइक इस तरह इसका लुक काफी अच्छा आता है. एंड द मेन डिटेलिंग जिसकी वजह से मैंने इसको परचेज किया है इज दिस ब्लैक हार्नेस काइंड ऑफ अ थिंग. तो ये शर्ट है कॉटन फैब्रिक में एंड दिस ब्लैक हार्नेस इज इन सैटन काइंड ऑफ अ फैब्रिक. इट हैज दिस बकल एट द फ्रंट और ये ना बैक से कुछ ऐसा दिखता है. व्हाइट है पर ये बिल्कुल भी सी थ्रू नहीं है. मैंने इसको अगेन लिया है अपने यूजुअल साइज लार्ज में. फिट्स मी परफेक्टली और ये मुझे मिला है फॉर 623 rupees. एंड आई मीन एट दिस प्राइस इतना कूल सा पीस आपको मिल रहा है. आई थिंक इट्स अ वेरी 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 गुड डील. नेक्स्ट ड्रेस हैज अ वेरी सॉफ्ट गर्ल वाइब टू इट. इट विल बी परफेक्ट फॉर ब्रंच डेट्स, फॉर कैजुअल वेयर एंड फॉर वेकेशन आउटफिट एज वेल. और वो है दिस ब्यूटिफुल ड्रेस फ्रॉम द ब्रांड बेरी लश. सो इट्स बेसिकली अ स्ट्रैपी ड्रेस. इसमें आपको ये दो स्ट्रैप्स मिल जाते हैं ऑन बोथ द साइड्स. इसको आपको टाई करना होता है ऑन योर शोल्डर. एट द बस्ट एरिया इट हैज दिस रूस्ड काइंड ऑफ अ पैटर्न एंड देन ये एक मिनी ड्रेस है. इट्स इन ए लाइन फिट. ऑल्सो इसका ये लेफ्ट साइड में इट हैज दिस क्यूट सा स्लिट एज वेल. सो इट्स इन पॉलिएस्टर फैब्रिक बट इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज्यादा अच्छी है. इट्स अ वेरी सॉफ्ट एंड लाइट वेट सा फैब्रिक. फील्स वेरी वेरी कंफर्टेबल एंड ब्रीदेबल आफ्टर वेयरिंग. तो मैंने इसमें साइज अप किया है और मैंने इसको लिया है इन द साइज XL एंड इट फिट्स मी परफेक्टली. आप भी इसमें डेफिनेटली साइज अप कर सकते हो, वो आपको ज्यादा कंफर्टेबली फिट होगा. और ये मुझे मिला है जस्ट फॉर 360 rupees. Absolutely a steal deal at this price. Next up, I have the cutest dress जो कि मैंने purchase किया है in a while. और वो है this t-shirt dress from the brand Cook and Keach. So it's a oversized लंबा सा t-shirt dress. इसकी जो length है it comes little above my knees. और अभी तक आप लोग समझ गए होंगे कि मैंने इसको purchase किया है for this smiley print जो कि इसके ऊपर हो रखा है. I mean just look at it, how cute this dress is. और ये dress cotton blend fabric में है. बहुत ही ज्यादा अच्छी इसकी quality है. पहनने के बाद ये बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल फील होता है. मैंने इसको भी अपने एक रील में पहना था और आप सब मुझसे इसका लिंक मांग रहे थे. मुझे भी ये बहुत ही ज्यादा क्यूट लगता है. तो मैंने इसको लिया है अपने यूजुअल साइज लार्ज में. फिट्स मी परफेक्टली और ये मुझे मिला है फॉर 509 rupees. फॉर 500 ना बहुत ही ज्यादा क्यूट एंड बहुत अच्छी क्वालिटी का ये ड्रेस है. आप इसको फॉर कैजुअल वेयर, फॉर कॉलेज भी यूज कर सकते हो और आप इसको एज अ टी शर्ट भी यूज कर सकते हो. काफी क्यूट लगेगा विथ अ रिप्ड ब्लू जीन्स. और अब जब टी शर्ट ड्रेसेस की बात हो ही रही है सो द नेक्स्ट प्रोडक्ट इज ऑल्सो अ टी शर्ट ड्रेस और वो है दिस वन फ्रॉम द ब्रांड सैसेफ्रास. सो अगेन ये एक लाइक ओवरसाइज फिट में लंबा सा टी शर्ट ड्रेस है पर इसकी जो लेंथ है ना वो मेरे लिए थोड़ी सी शॉर्ट है. मुझे इसको पेयर करना पड़ता है विथ अ शॉर्ट्स अंडर. इसके ऊपर ये बहुत ही क्यूट से क्लाउड एंड ये रेनबो की प्रिंट हो रखी है. मैंने इसको भी परचेज किया था फॉर दिस प्रिंट ओनली. इसका जो फैब्रिक है इट्स अ कॉटन ब्लेंड फैब्रिक. बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट एंड लाइट वेट इसका फैब्रिक है. इट फील्स वेरी वेरी कंफर्टेबल आफ्टर वेयरिंग. तो मैंने इसमें साइज अप किया था. मैंने इसको लिया है इन द साइज XL बिकॉज ये मुझे लाइक काफी ऐसे बैगी से लुक में चाहिए था और ये मुझे बहुत ही अच्छे से फिट होता है. आप भी इसमें डेफिनेटली साइज अप कर सकते हो. और ये मुझे मिला है फॉर 449 rupees. अगेन आप इसको एज अ कैजुअल वेयर आउटफिट स्टाइल कर सकते हो विद सम शॉर्ट्स अंडरनीथ. ऑल्सो आप इसको पेयर कर सकते हो विथ अ लेगिंग और अ रिब्ड ब्लू डेनिम्स फॉर कॉलेज. काफी अच्छा लगेगा ये. एंड फाइनली द लास्ट ड्रेस ऑफ टूडेज हॉल इज दिस वन अगेन फ्रॉम द ब्रांड स्ट्रीट 9. दिस इज द ड्रेस. सो इट हैज अ स्क्वायर नेकलाइन एट द फ्रंट, पफी हाफ स्लीव. इसका जो बैक है ना वो काफी इंटरेस्टिंग है. सो एट द बैक फर्स्ट इट हैज दीज टू स्ट्रैप्स. इसको लाइक आपको आपके बैक पे टाई करना होता है. And then it has this square neckline with this huge cutout at the back.
इसका जो पूरा लुक है ना फ्रॉम द बैक इतना ज्यादा खूबसूरत लगता है यू गाइज। एंड देन ये फिट एंड फेयर स्टाइल में टायर्ड स्केटर ड्रेस है। इसकी लेंथ बिल्कुल परफेक्ट है फॉर मी, इट कम्स बिल्कुल लिटिल अबव माई नीज, काफी कंफर्टेबल लेंथ है इसकी। और इसका जो पूरा घेर वगैरह है वो भी बहुत ही ज्यादा अच्छा है, इट लुक्स लाइक अ प्रिंसेस काइंड ऑफ अ ड्रेस। एंड इट्स इन प्योर कॉटन फैब्रिक फॉर समर्स मॉनसून और फॉर एनी सीजन, कॉटन से अच्छा कोई फैब्रिक हो ही नहीं सकता है। सॉफ्ट लाइट वेट एंड ब्रीदेबल इसका फैब्रिक है, व्हाइट है, कॉटन में है, फिर भी ये बिल्कुल भी सी थ्रू नहीं है, बट स्टिल आई विल रिकमेंड कि आप इसके अंदर एक न्यूट्रल कलर गारमेंट ही वेयर करना। मैंने इसको लिया है अपने यूजुअल साइज लार्ज में, फिट्स मी परफेक्टली और ये मुझे मिला है फॉर 528 रुपीज। बहुत ही खूबसूरत सा ये ड्रेस है, आप इसको फॉर योर बर्थडे यूज कर सकते हो इन डे टाइम, ऑल्सो आप इसको लाइक फॉर कैजुअल वेयर भी यूज कर सकते हो, काफी ज्यादा क्यूट लगेगा, ऑल्सो फॉर वेकेशन भी अच्छा लगेगा, इसमें आपको जो पूरे पिक्चर्स है ना बहुत सुंदर आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है, अगर अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब, जो नोटिफिकेशन का बेल है आप उसको भी प्रेस करो ताकि यू नोटिफाइड जब भी मैं एक नई वीडियो अपलोड करूं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर सकते हो, ये रहा मेरा इंस्टाग्राम हैंडल बिकॉज आई एम सुपर एक्टिव देयर। आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखो, सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज डू सब्सक्राइब। चलो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, बाय।